हेलो फ्रेंड, हमारे पास देखिए कितने सारे अमेजिंग टॉय है। चलो आज हम देखते हैं। वाह, ये है ऑटो रिक्शा। ग्रीन एंड येलो कलर का ऑटो रिक्शा। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। टूल। वाह, ये है ऑयल टैंकर, येलो कलर का ऑयल टैंकर। वाह, वाह, ये तो बहुत सुंदर दिख रहा है। वाह, वेरी नाइस। वाह, बुलडोजर। ये तो बहुत सुंदर येलो कलर का बुलडोजर। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस। वाह, ये तो ट्रैक्टर है, ग्रीन कलर का ट्रैक्टर। वाह, ये तो बहुत सुंदर दिख रहा है। वाह, वेरी नाइस। वाह, जेसीबी। ये येलो कलर का जेसीबी। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस। वाह, गार्बेज ट्रक, ग्रीन एंड ऑरेंज कलर का गार्बेज ट्रक। ओके। ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस। वाह, माइनिंग ट्रक, येलो कलर का माइनिंग ट्रक। वाह, ये तो बहुत बड़ा ट्रक है। ये तो बहुत बड़ा ट्रक दिख रहा है। वाह, वेरी नाइस। वाह, कार, रेड कलर की कार। और ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस। वाह, रेड कलर की बस। बस, ये है रेड कलर की बस। ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस बंटूल।